तो मेरा नाम चिंटू है और ये समी भाई हैं जो मैं रोज दाना पानी करते हैं। वैसे अंग्रेजी में मुझे प्लेमथ रॉक मुर्गी कहते हैं, लेकिन देसी लोगों ने मेरे अपने ही नाम बनाए हुए हैं। कोई मुझे ईरानी मुर्गी कहता है, कोई मुझे मिस्री मुर्गी कहता है और कोई तो मुझे तेतरी मुर्गी भी कहता है। अब मुझे बताओ मैं क्या करूँ। वैसे मैं अपने फ्लॉग की सबसे छोटी चूची हूँ, मेरी क्यूटनेस पे 1 लाइक तो बनता है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। वैसे मुझे घास और कीड़े खाना बहुत पसंद है और मट्टी में नहाना भी मुझे बहुत पसंद है। आपके फेवरेट पेट का क्या नाम है कमेंट्स में मुझे जरूर बताना। अगर आप पेट लवर हो तो सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलना। चैनल पे एक छोटा सा व्लॉग है वो भी जरूर देखना और वीडियो को पेट लवर्स के साथ जरूर शेयर करना ताकि हमारी यूट्यूब फैमिली जल्दी से बड़ी हो जाए। चलो अब मुझे नींद आ गई है।